बंदे ने कितना ज्यादा दिमाग लगा के फ्री फायर की ओल्ड रिंगटोन बनाई है। और भाई साहब ये सुनने के बाद लिटरली भाई ओल्ड डेज की याद आ गई। एक बारी आप लोग ये वाला रिंगटोन सुनो और भाई क्या ही फील आता है, एक बारी देखो आप लोग। ओके, फ्री फायर की ट्यून बजाना इतना आसान है कि उसको अभी आप कुछ सेकंड में सीख जाओगे। तो अगर आप फ्री फायर लवर हो तो इस वीडियो को लाइक करो, लाइक कर और देना। पबजी खेलते हो तो कमेंट करो। तो स्टार्ट करेंगे हम लोग B5 से। B5, B5, E5, E5, B5, B5, C6, E6, A5, A5, B5। B5। अब थोड़ा स्पीड में। भाई साहब इस बंदे ने कितना ज्यादा दिमाग लगा के फ्री फायर